हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू इंडियन मेडिकेट। फ्रेंड्स, आज हमने आपके लिए जो मेडिसिन का प्रोडक्ट लाया है उसका नाम है डाबर हनी टच सिरप। फ्रेंड्स, इसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी विस्तार से जानकारी देंगे। ये डाबर हनी टच सिरप किन किन बीमारियों में यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है या प्रयोग किया जाता है। फ्रेंड्स, आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, ये डाबर हनीटस कफ सिरप एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है। फ्रेंड्स, ये एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है जिसका उपयोग खांसी और गले की समस्याओं से तुरंत राहत पाने के लिए किया जाता है। और उसके बाद हम आपको बता रहे हैं कि इसके मुख्य फ़ायदे, मुख्य उपयोग। खांसी और गले की जलन से ये राहत देता है। जिन लोगों को खांसी की समस्या रहती है या गले की खराश वगैरह रहती है, गले की खारिश रहती है, वो लोग भी इसका सेवन कर सकते हैं। ये एक आयुर्वेदिक सिरप है, इसका कोई भी इतना बड़ा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। उसके बाद ये अपने गले की खारिश को ये दूर करता है। खांसी, जो गंभीर खांसी रहती है उसको भी ये कम करने में आपकी सहायता कर सकता है, आपकी मदद कर सकता है। और उसके बाद अगर हम इसके बारे में आपको जानकारी दें, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा कफ़ वगैरह बनता है, वो लोग भी इसका सेवन कर सकते हैं। इसकी अगर हम बात करें इंटीग्रेंट्स की, तो इसमें आयुर्वेदिक चीज़ों का प्रयोग किया गया है। जैसे हनी, जिसको हम शहद कहते हैं, उसका प्रयोग किया गया है। इसमें तुलसी का प्रयोग किया गया है, मलट्ठी का प्रयोग किया गया है। फ्रेंड्स, इन चीज़ों को मिला के इस कफ सिरप को तैयार किया गया है और ये फ़ास्ट रिलीफ फार्मूला है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट में ज़रूर बताएं, और आपको कौन से प्रोडक्ट पे नेक्स्ट वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट में हमें बता सकते हैं। हमारी वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स सर्कल और फैमिली मेम्बर्स में शेयर कर सकते हैं आप हमारी इस वीडियो को। आपसे हमारी रिक्वेस्ट है। फ्रेंड्स, हम आपके लिए एलोपैथिक, आयुर्वेदिक और कुछ हम कॉस्मेटिक्स के प्रोडक्ट की वीडियोस आपके साथ हम लाते रहते हैं। आपने हमारी वीडियो देखी, आपका धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।